जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं तो कंटिन्यू इंजन में क्या जा रहा होता है, फ्यूल, और इंजन को क्या पता कि आपको घर आ गया, आप गाड़ी रोकने वाले हैं, खट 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 आवाज सुनाई देता है, उससे इंजन खराब हो जाता है। जब हम लोग जाते हैं कश्मीर उश्मीर के क्षेत्र तो पेट्रोलवे जम जाता है, उसको बचाने के लिए पेट्रोलियम को जब हम इंजन में डालते हैं आग लगने के लिए, किसी भी गाड़ी के इंजन में हम क्या डालते हैं, पेट्रोल, तो उससे क्या होता है, कंबशन चालू होता है, आग लगता है, तो दहन होता है, तो उसका पिस्टन ऊपर नीचे गिरते रहता है। जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं तो कंटिन्यू इंजन में क्या जा रहा होता है, फ्यूल, और इंजन को क्या पता कि आपको घर आ गया, आप गाड़ी रोकने वाले हैं, वो तो अपना फ्यूल ले लिया और तले आप गाड़ी रोक दिए। समझ में गए? जैसे मान के चलिए आप खाना खा रहे हैं, कोई बोल दिया मुंह नहीं चलाना है, खत्म, मुंह में लेके रखेंगे, बजरंग मुंह बना लेंगे। बजरंग बली के तो फूलल था, मुंह में कुछ थोड़े लिए थे, तो वैसे ही था, ये बोलता है बजरंग बली बेवकूफ कहीं, मुंह ऐसे फुला लेंगे, ऐसे क्या करें, खाना लेके मुंह फुला लेंगे सब, देखेंगे कोई नहीं है, धीरे धीरे खा के खत्म करेंगे कि नहीं करेंगे, मुंह में नहीं ले रहेंगे। उसी तरह जब गाड़ी में आप जाते हैं तो इंजन में फ्यूल आता है, आग लग जाता है, तब तक आपका घर आ गया या गाड़ी आ गया, रोक देते हैं। इंजनवा कहता है बकलोल कहीं में इतना आग धैले में क्या करें इसमें, तो ये खट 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 तनी क्या करता है, निकालता है, तो उसी को क्या कहते हैं, खट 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 आवाज सुनाई देता है, उसे नॉकिंग या अपस्फोटन कहते हैं। नॉकिंग या क्या कहते हैं, अपस्फोटन। ये मोटरसाइकिल में इजीली आप सुन सकते हैं, खट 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 क्या करता है, अपस्फोटन। उससे इंजन खराब हो जाता है, उससे इंजन क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। लेकिन इंजन उसको बचाने के लिए उसमें टेट्रा इथाइल लेड मिला देते हैं, टेट्रा इथाइल लेड, इससे कि खटखटाहट कम हो जाती, खटखटाहट क्या हो जाती है, कम हो जाती है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? खटखटाहट एकदम इजीली कम हो जाती है। लेकिन लेड जो है वो प्रदूषण फैला देता है और उससे कि मानव का तंत्रिका तंत्र डिस्टर्ब हो जाता है। आजकल देखेंगे लोगों को गुस्सा बहुत तेज आता है, लड़का सब में, लड़की सब में भी आता है, सब में, लड़का लड़की सब में बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। सब चारों ओर क्या फैल गया है, शीशा प्रदूषण, लेड प्रदूषण, और वो प्रदूषण का क्या हो गया है, शिकार हो गया। तो सरकार ने रोक लगा दिया कि किसी भी इंसान को बचाना ज्यादा जरूरी है, ना कि इंजन पे। अगर इंजन को 15 साल से ज्यादा चलाना चाहते हैं तो उसमें लेड की मात्रा मिलाइए, क्योंकि अपस्फोटन होगा तो इंजन 15 साल से ज्यादा नहीं चल पाएगा। तो सरकार ने नियम बना दिया कि 15 साल से पुरानी गाड़ी अलाउे नहीं करेंगे, बाढ़ में जो तोरा गाड़ी, और वैसे भी 15 साल बाद का गाड़ी करेंगे क्या जी, तो वैसे का चढ़ा हो जाएगा 15 साल का वहां पे। तो सरकार ने नियम बना दिया कि 15 साल ही रह सकते हैं, लेकिन आप लेड नहीं मिला सकते। तो पेट्रोल पर लिखते होंगे, देखे होंगे, शीशा रहित पेट्रोल, रहित मतलब नहीं है इस, तो शीशा रहित पेट्रोल ही आपको देना है। इससे क्या होगा कि आपको इंजन थोड़ा सा क्या होगा, जल, अरे इंजन भाड़ में जाए, सब नहीं, इंजन से क्या मतलब है, जान है तो जहान है, इंजन बस उसका जाएगा जिसकी गाड़ी है, और धुआं देगा तो पूरा मोहल्ला जाएगा, जहां जहां तक घूम के गया प्रदूषण फैला के गया। तो लेट से गड़बड़ बात है, इंजन बाढ़ में गया, क्या दिक्कत है इंजन। वैसे भी गाड़ी आदमी कोई भी 4 व्हील, अगर आप बाइक लेते हैं तो खूब चलाएंगे 7 साल 8 साल, बहुत हो गया, उसके बाद उसका सब चीज। अब 4 व्हीलर लेते हैं तो भी सब वही 7-8 साल लोग क्या रखते हैं एवरेज। इलेक्ट्रिक हो गया, इलेक्ट्रिक वाला ससुरा में एक खराबी है, स्पीड में नहीं भागता है। अब हाईवे खाली है, कहर रहा है, लेके हवा हवाई को देखिएगा ना, कहरता और में से कोनो बड़ महिला बैठा लेगा तो लो एकदम हवा, और उसको डांटते हुए चलती है, कैसा आदमी धीरे चल रहा है। अरे यार तुम खुद देखो ना, यमराज का राज सर उसको आपको बैठा के ओवर ब्रिज पे नहीं चढ़ पाएगा। यमराज तुम यही सब देखता है। एकदम प्रैक्टिकली सही बता रहा है, नहीं चढ़ पाएगा हम, ना तो इसे चढ़ेगा ना तो इसे बोले। आगे बढ़ते हैं लोग। किसी को कोई दिक्कत है तो बोलिए, किसी को कोई दिक्कत। अल्कोहल ज्वलनशील होता है, उसमें ज्वलन ताप जिसका ज्यादा रहेगा ज्वलनशील हो जाएगा, कम ज्वलन ताप रहना चाहिए तो क्या हो जाएगा, ज्वलनशील हो जाएगा। अब एक समस्या समझिए, जब हम लोग जाते हैं कश्मीर उश्मीर के क्षेत्र तो पेट्रोलवे जम जाता है, क्या हो जाता है, जम जाता है। उसके लिए एंटी फ्रीजिंग मिलाते हैं, क्या मिलता है, एंटी फ्रीजिंग, एथिलीन ग्लाइकॉल, एथिलीन ग्लाइकॉल, एंटी फ्रीजिंग मिलाना पड़ता है। आप कश्मीर में जाइएगा और अब गाड़ी लेके पेट्रोलवे जम जाएगा, क्या हो जाएगा, जम जाएगा, तो उसमें क्या मिलाना पड़ेगा, एथिलीन ग्लाइकॉल। क्या मिलाएंगे, अब आप कहेंगे ये कैसे, तो आप जहां पेट्रोल पंप भरवाते हैं तो सबको पता रहता है कि आपकी गाड़ी की क्षमता कितनी होगी। बाइक है तो 8-10 लीटर, 20 लीटर, 10 लीटर, 4 व्हीलर है तो 40 से 50 लीटर। 40-50 लीटर में कहाँ चल जाएंगे, बहुत ज्यादा तो जा नहीं पाएंगे। अब जैसे ठंडा क्षेत्र चालू होता है तो वहां की पेट्रोल पंप में ऑलरेडी मिला देता है
एथिलीन ग्लाइकॉल। क्या मिला देगा? एथिलीन। नहीं मिलाएगा तो फिर आपको जहां गाड़ियों को क्या होगा? प्रॉब्लम होगा। ऐसी ही जहां गाड़ी लेके घुस गया था हिटलरवा वहां पे रूस में, उसका सारा पायलट धप धप गिर गया से नीचे। पढ़ा रहे तब तो। एथिलीन ग्लाइकॉल एंटी फ्रीजिंग जमने से क्या करता है? रोकता है। एंटी फ्रीजिंग जमने से रोकता है। अब कश्मीर में आप जनरेटर चालू कर रहे हैं, ठीक है। अब जनरेटर क्या हो गया? एयर ले लिया, तो उसमें पानी डालेंगे, पनिया डालेंगे, पनिया जम जाएगा। लो इंजन जाम हो गया उसका, उसमें क्या मिलाना पड़ेगा? एथिलीन ग्लाइकॉल। टेट्राइथाइलेट जो मिलाते हैं वो तो अपस्फोटन को कम करना, और जमने से रोकने के लिए एथिलीन ग्लाइकॉल, जिसे एंटी मतलब दुश्मन, फ्रीजिंग मतलब जमना, एंटी फ्रीजिंग कहा जाता है।